आज मुझे करनी एक अर्जेंट स्केच कंप्लीट जो कि मेरे पास नोएडा से आई हुई थी। दिवाली की वजह से मेरे पास काफी काम आया हुआ है क्योंकि जो कि जल्दी से जल्दी मुझे कंप्लीट करके देना है क्लाइंट के लिए। आज अम्मी गई हुई है एक नन्हे से प्यारे से मेहमान को लेने। मैं आपको वीडियो के एंड में बताऊंगा वो मेहमान कौन है। तो अम्मी नहीं थी तो सारा काम मुझे ही करना पड़ा। तो मैंने बनाई आज चिकन बिरयानी और ये देखने में जितनी लजीज है और खाने में उससे भी ज्यादा अच्छी थी। फिर मैंने किया ये कुरियर के लिए स्केच पैक। मुझे कुरियर के लिए स्केच जल्दी पैक करना पड़ रहा है क्योंकि आजकल जो है कुरियर थोड़ा लेट हो रहा है क्योंकि फेस्टिवल चल रहा है। हाँ, वो घड़ी आ गई है। फाइनली मेरी अम्मी आ गई मेरे मामा के घर से एक प्यारी सी क्यूट सी कैट को लेके। ये कैट बहुत ज्यादा खूबसूरत लग रही है। तो कमेंट में आप मुझे डिसाइड करके बताएंगे कि इस कैट का नाम क्या रखना चाहिए। वैसे मेरा मन तो इस कैट का नाम रखने का मीचैन था,